हेलो दोस्तों, आज फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल हॉरर एक्सपेरिमेंट में। आज गाइस हम ऐसी जगह पे आए हैं जहाँ पे हमें लोगों ने बताया कि एक औरत अपने घर वालों से परेशान होकर रोज की किटकिट होती है, उससे परेशान होकर रात को 3 बजे अपने बच्चों को अपने साथ लाके एक कुएं में कूद गई और तीनों की उसी समय डेथ हो गई थी। और आज बता दूं, हम उसी लोकेशन पे आए और बहुत ही खौफनाक नज़ारा होने वाला है। हम रात की मिनिमम मान लो बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, अभी 12 से ऊपर, और हम उस मंजर को आज रिकॉर्ड करेंगे। वहाँ पे कोई एक्टिविटी होती है या नहीं होती है। ये रास्ता है भाई, ये रास्ता बता दो। इसी रास्ते पे अभी हम जाने वाले हैं और आगे वो जो कुआं है इसी रास्ते के साइड में ही है। और जहाँ से वो लोग निकलते हैं ना, मानते हैं रात को रोने की आवाज़ आती है, बहुत भयंकर रोने की, बच्चों की रोने की और औरत के रोने की। तो भाई आजाद जी चले यार यहाँ से, हाँ टाइम ज़्यादा हो रहा है, लोकेशन पे चले। हाँ तो भाई चलो लोकेशन दिखाते हैं आपको। गाइज हम आपके लिए इतनी बड़ी रिस्क ले रहे हैं, रात को 12-12 1-1 बजे जाके आपको एक इतनी अच्छी लोकेशन दिखाते हैं, तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओके भाई यार रास्ता भी खराब हो रहा है बारिश के कारण, झाड़ियाँ हो रही है यहाँ पे। लगता है जंगल जैसा ही लग रहा है यार भाई। जंगल में ही थे भैया वो कुआं, और ये झाले वाले लगे हुए यार। तो आराम से आना भैया, इसी रास्ते चले यार, रास्ता भी बहुत खराब है भाई। आराम से आया आजा भाई, आराम से। क्या भी हो कुछ भी हो सकता है अपने साथ। इधर उधर देख लो यार, कुछ यही कुआं है यार, तो यार देखो अपने सामने ही तो फाइनली गाइस हम आ चुके हैं लोकेशन पे, पहुंच चुके हैं। और अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपना कैमरा सेट करने वाले हैं और पूरी लोकेशन दिखाएंगे आपको, पूरा जो भी कुआं वगैरह है। तो भाई यार दिखा दो, इधर से आओ यार भाई, यार इधर से भाई, इधर से आओ, इधर आओ। हो रहा है यार, कोई आया ही नहीं है बरसों से यहाँ पे यार, इतने जाले हो रहे हैं। आगे चल के देखे या नहीं देखे यार? देखना तो पड़ेगा यार भाई, यार पानी है या नहीं है भाई, यार देखना तो पड़ेगा आगे क्या है। आवाज़ आ रही है, जानवरों की लग रही है भाई। यार दिखा दो यार अंदर क्या चीज़ है क्या नहीं है। टीचर हो गए। हाँ आ जाओ यार भाई, अंदर से दिखा दो क्या चीज़ है यार। ये पानी भरा है इसमें बारिश के कारण, अभी तो फुल भरा है पानी से। भाई ये जगह दिखाओ। यहाँ से उस औरत ने अपने बच्चों को अपने साथ में लेके यहाँ से आत्महत्या की थी, और जब सुबह उनकी जांच पड़ताल की तो उसी इस कुएं में मिली थी वो। 4 दिन से खुद तो मरी और अपने 3 बच्चों को भी साथ में लेके डूबी यार। इधर से आओ यार भाई, यार बहुत पुराना कुआं लग रहा है यार। भैया यार ऊपर चलते हैं कुएं से। हाँ यार ऊपर का देखते हैं क्या सीन है भाई। यार कोई भी एक्टिविटी हो साथ में रहना, किसी को अलग अलग नहीं भागना है भाई। यार आप जा दो यार, यहाँ पे रास्ता नहीं है यार। इधर से आ जाओ। बहुत खतरनाक लग रहा है यार। ये ऊपर से फिसल वगैरह देखो कितनी बहुत भारी बारिश, कुछ देखने में कुछ बहुत ज़्यादा पुराना लग रहा है। ये पेड़ और पता नहीं कौन से। अरे यार भैया यहाँ पे तो इसी क्या पड़ी है? चप्पल किसकी है यार भैया? चूड़िया वगैरह। यार अपन चूड़िया यार। हाँ यार भैया देखो कितनी सारी, 1-2 तो चले देखो चूड़िया। आप भैया पास से दिखा ना एक बार, कितनी सारी चूड़िया देखो, रंग बिरंगी अलग अलग कलर। ये भी चप्पल वगैरह, कोई सुहागन फेरती जैसी चूड़िया है यार। हाँ यार भैया भैया ये उसी औरत की है यार। हाँ मेरे को लग रहा है यार भैया। भाई यार टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका भाई। हाँ यार भैया
भैया मेरे को ऐसा लग रहा है यहाँ से निकलते हैं क्योंकि 12 बज गए अभी तो और ये चप्पल और चूड़िया बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने भाई यार इधर करना यार, आवाज आवाज जैसे लग रहा है यार भैया मेरे को भी है ना कुछ ऐसे आवाज़ आ रही है। मुझे ऐसे यार रोने बच्चे रोने की आवाज आ रही है। आवाज आ रही है हाँ यार भैया, अभी तो। भाई यार क्या करें, निकले अभी यहाँ से? हाँ यार भैया एक बार उधर नीचे चलते हैं वापस आए और वहाँ से यार भैया, इधर से इधर आओ ओ यार भैया इधर से रास्ता दिख रहा है मुझे लग रहा है कुछ गाइस कुछ एक्टिविटी हो रही है, हॉरर एक्टिविटी यहाँ पे। यार। भाई पता नहीं यार, ये सेम टू सेम बच्चा रोया जैसे आवाज आई, कुछ दिखा तो नहीं। यार अभी तो अपने साथ कुछ एक्टिविटी नहीं हुई है अभी। तो यार भाई रोने की आवाज तो आपने भी सुनी यार। हाँ पहले यार बच्चे की आवाज आ रही थी भैया। यहाँ पे दूर दूर में ही कोई घर नहीं है यार, कहाँ से आई आवाज? बहुत खतरनाक। लास्ट बार कुआं देख लेते यार। भाई दूर ही रहो यार। अरे भाई ये यार किसी औरत की रोने की आवाज आ रही है। ओए यार कहाँ से यार? अरे यार कुएं के पास से आ रही है आवाज। ओ यार दूर हो जाओ यार। औरत की आवाज आ रही है, रो रही है जैसे ऐसे लग रहा है। भाई यार ये तो तेज हो रही है यार आवाज यार। किधर से आ रही है सुन भैया? भाई भैया ऊपर दिखाओ एक बार कैमरे को। भाई यार आवाज किधर से आ रही है भाई? अच्छा भैया, यार इतनी तेज। अरे भैया ऊपर देखो, सुनो भैया। ओए ओए ऊपर है। ओ भाई ओ भैया यार वो ही औरत है क्या यार? रुको ओए ओए ये यार सच में यार घटना हो गई यार। ये तो। यार देखो यार वो लेडीज ये वही है यार, सच में यार। बुढ़ी आत्मा लग रही है मेरे को। देखो सफेद बाल और अरे भाई भागो यहाँ से, भागो भागो। ओए ओए भैया जल्दी जल्दी यार। भाई यार क्या देख लो भाई, पीछे तो नहीं है भाई। भैया भाई खतरनाक घटना हुई यार भाई अपने साथ। भाई यार जो यहाँ से निकलते हैं वो सच में बोलते हैं यार। पता नहीं क्या थी यार, प्रेत लग रही थी यार कोई। यही लग रही थी भैया। देखा नहीं कि भैया आत्मा तो है यहाँ पे। सफेद बाल और उसके भैया तो कैसे यार रो थोड़ी रही देर थी और यार। रुक जाते सर, हमारे साथ कोई हादसा हो जाता है यार। भाई यार निकलते हैं यार यहाँ से भी। यहाँ से निकलते सुनो भैया। चले यार। वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं गाइस। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। ओके सब्सक्राइब जरूर करें। आ जाइए।